नमस्कार दोस्तों, क्या आप सब जानते हैं कि हेलीपैड पर हमेशा HCQ लिखा होता है। कई लोगों का मानना है इसे सिर्फ हेलीकॉप्टर के लिए बनाया जाता है, इसलिए इसे उसके पहले अक्षर से लिखा जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसके पीछे कई कारण हैं। एक हेलीकॉप्टर को लैंड कराना बहुत ही मुश्किल काम होता है। लैंडिंग के लिए एक ऐसी जगह चुननी पड़ती है जो साफ और समतल हो, क्योंकि उतारते समय हेलीकॉप्टर के तेज पंखे हर चीज को अपने अंदर खींचते हैं। अगर कोई चीज इनके पंखे से टकरा जाए तो इनका बैलेंस बिगड़ जाता है और ये जमीन पर गिर सकते हैं। कई स्थानों पर प्लेन भूमि न होने के कारण हेलीकॉप्टर के पंखे जमीन से टकरा जाते हैं और टूट जाते हैं। हेलीकॉप्टर के लिए जमीन पर और बिल्डिंग पर कंक्रीट डालकर एक ठोस जगह बनाई जाती है जिस पर H लिखा जाता है। ये H पायलट को बताता है कि हेलीकॉप्टर का मुंह किस तरफ रखना है और उसकी पूंछ किस तरफ रखनी है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब आवर चैनल।